OnePlus Open का बड़ा सा बॉक्स हमारे पास आ गया। एंड एक बात कहूँ, मैं धीरे धीरे वो फैन मोड में जा रहा हूँ अब। जी हाँ, मैं OnePlus का बहुत बड़ा फैन था इन 2017, 18, 19 एंड देन आफ्टरवर्ड्स दे वेंट डाउनहिल। लेकिन 2023 इज द ईयर ऑफ रिडेम्पशन। आपको पता चलेगा ये OnePlus Open जो है, ओपन करके मैं सब कुछ आपको जब बताऊंगा, यू विल नो व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट। राइट अप फ्रंट फोन है और जैसे ही आप हाथ में लेते हो ये फोल्डेबल फोन, इट डजंट फील लाइक अ फोल्डेबल। नॉर्मल कैंडी बार जो होता है वही है, क्योंकि लाइट है। आप एक्सपेक्ट करते हो कि जब फोल्डेबल फोन होगा हाथ में तो थोड़ा हैवी होगा, बट नॉट दिस वन। वाओ, ऑलराइट। 80 वॉट का चार्जर आता है एंड देन इसको हम निकालेंगे कैसे। ऑलराइट, यही है सब कुछ। लेट्स कीप दिस